नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो पे। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे MIUI 12 ऑल रिंगटोन्स, नोटिफिकेशंस एंड अलार्म टोन्स। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सेटिंग्स, साउंड एंड वाइब्रेशन, रिंगटोन, प्रोफाइल, रिंगटोन,
12 ऑल रिंगटोन्स अलार्म एंड नोटिफिकेशन टोन्स। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट करें।